दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा बेहतरीन अमेजिंग फैक्ट जिसे सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। अगर मैं आपसे कहूं कि इंसानों के अलावा कहीं कोई ऐसी कंपनी ने एक डॉग या एक एनिमल को हायर कर रखा है तो आपको कैसा लगेगा। आइए जानते हैं इस वीडियो में ये बेहतरीन सा अमेजिंग फैक्ट। दोस्तों होंडाई शोरूम में एक डॉग है जिसे एम्प्लॉय के तौर पर रखा गया है कंपनी में, और इस डॉग का अपना एक अलग एम्प्लॉय आईडी कार्ड भी है जिसका काम शोरूम के गेट पे खड़े होना है, और होंडाई इसे टाइम टू टाइम खाना भी सर्व करती है। सो दोस्तों कैसा लगा ये अमेजिंग फैक्ट आपको? इसी तरीके का अमेजिंग फैक्ट रेगुलर पाने के लिए हमारे चैनल पे विजिट करें, अपने दोस्तों के बीच में ज्यादा शेयर करते हैं इन्फॉर्मेशन, और प्लीज सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।